सकता, ये बात को याद रखो। हालत ये हमारे पास एक वालिद होने के नाते मेरा कैरेक्टर ऐसा बन चुका है, गलत है लेकिन अब क्या करें, ऐसा बन चुका है कि मेरा पूरी जिंदगी में एंग्री यंग मैन का फेज रहता है, ये गुस्सीला नौजवान। मतलब ये कि अगर बॉस कुछ बोले तो इसका गुस्सा कहाँ निकलने वाला है, मतलब अगर होता है ना, अगर करंट लीक हो जाए तो वो कहाँ जाता है, अर्थ में जाता है। तो घर वाले अर्थिंग बन चुके हैं, बॉस ने डांटा, उसका गुस्सा घर पे निकलने वाला है, गाड़ी को किसी ने पीछे से ड्राइव करते करते मार दिया, उसका गुस्सा भी बच्चों पे निकलने वाला है, चढ़ते वक्त लिफ्ट नहीं चली, इसका गुस्सा भी बीवी बच्चों को ही बर्दाश्त करना है, और चलते चलते कुछ हो गया, इसने छेड़ दिया, पैसे गिर गए, फला, सारों को इस सब का जो है तकलीफ उनको सहना है। बड़ी ताज्जुब की बात है, ये कब हम अपनी मेंटालिटी चेंज करेंगे, ये मिजाज हम कब बदलेंगे, ये मिजाज को छोड़ दीजिए, बहुत नुकसानदेह मिजाज, एंग्री यंग मैन वाला मिजाज। हालत ये है कि एक घर